हेलो दोस्तों, ये लड़की देखो अंडे के निकालने की कोशिश करती है, तभी इसका हाथ जल जाता है। तभी उसी जंगल में एक पागल आदमी दिखाई देता है। लड़की उससे डर के मारा भाग जाती है। पागल आदमी क्या करता है, रबड़ के दस्ताने लेके जाने लगता है। उस पतीले पर रबड़ के दस्ताने रख के पागल आदमी भाग जाता है। लड़की तुरंत उस पतीले के पास जाती है, रबड़ के दस्ताने देखती है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। देखो लड़की दस्ताने को निकाल लेती है और दोनों हाथ में पहनने लगती है। इस प्रकार से दस्ताने दोनों हाथ में पहन लेती है। अब क्या करेगी, अंडे के निकालती है और इसके हाथ में जलन नहीं होती।